बहू आज खाने में क्या बना रही है? मम्मी जी आज उनके लिए ना आलू बना रही हूँ। मेरे बेटे को मेरे हाथ के आलू पसंद है, आज सब्जी मैं ही बनाऊंगी। ठीक है मम्मी जी। 12 बज गए, अभी बहू ने खाना ना बनाया है। कहाँ है बहू? बहू खाना क्यों नहीं बनाया अभी तक? मैं नहीं बताऊंगा। मम्मी जी आप सही कह रहे थे, आपके बेटे को ना आपके हाथ का ही खाना पसंद है, तो आज से आप रोज खाना बनाना। क्यों खाने की वेस्टेज करूं मैं? कैसे कैसे लोग रहते हैं यार।